अपराह 3:30 समय प्रचंड शब्द थरी उठा जाजपुर जिलार विभिन्न अंचल शब्द एते मात्रा थिला जे लोके भयभीत हो पड़ते। ए प्रचंड शब्द संपूर्ण जाजपुर जिला को थराई देछि। शब्द एते प्रचंड थिला जे सेथिरे घरर कबाट झरका और आसबाब पत्र आदि थरी उठितिला। विशेषकर जाजपुर रोड, कोरेई, जाजपुर टाउन, चंडीखोल, रसुलपुर, दशरथपुर और बिंझारपुर अंचल लोके एही शब्द शुणिथिबा कहउचंती। प्रथमे प्रचंड विस्फोरणर शब्द शुभिबा परे लगातार दुई थर शब्द शुणिथिबा लोक माने कहउचंती। तमें स्लो तापर खूब जोर आवाज है जो द्वारा कि बाण फुटला भाई मुझे अनुमान कली कि बाण फुटल तो एमती घर पर धोल जाए बाहर को आसी पचारा पर ना बाण किसी फुटनी तो आम भी समस्त शुणीचु कि साउंडटा खूब जोर था प्रथम स्लो तापर ढो समय प्राय 3टा 3:30 पाखापाखि हम समस्ते आम एकाठी बसु खाई पीकी तो हठात एक शब्द जोर से है फास्ट थे थीरकी है आम जापारूँ हठात तापर पुणी जोर हठात जमी शब्दटा है कबाट झरका धोलईदेला तो घर लोक समस्ते हठात बाहर के आसीपारूँ तापर जानू कि गोटे भूमिकंप टाइप जदि हो समस्ते हठात भयर घर बाहरी आसनु कौन साउंड सुविधा आम तो किसी जापारूँ देखनु झरका कबाट फाट सब दुर्गी गला भाया जना पड़ा।